आपका स्वागत है दोस्तों मेरे एक और नए वीडियो में। तो आज आप बताने वाला दोस्तों कि आपका कूलर, अगर आपका कूलर में से ज़ोर ज़ोर से हवा जाए तो आपका चांस होता है कि दोस्तों जो कूलर का ब्लोअर होता है जैसा ब्लेड वो टूट जाता है दोस्तों। इसके लिए आपको कूलर में का आवाज़ आता है। तो दोस्तों मैंने ब्लेड देखिए, आप देख सकते हो जैसा ब्लेड टूटा है। तो दोस्तों मैंने ब्लेड चेंज कर दिया है। तो अभी आप हवा देख सकते हो ऐसा आ रहा है। ज़्यादातर ग्राहक दोस्तों बोलते हैं कि बच्चे ने बोतल गिरा दिया तब से आवाज़ आना शुरू हो गया है। तो दोस्तों इसका असली कारण होता है कि जैसे कूलर गिरता है ना, तो वैसे ही मतलब उसका ब्लोअर जैसे टूट जाता है। इसके लिए आवाज़ आना शुरू हो जाता है दोस्तों कूलर में से।